अब गुजार साहब आएंगे। लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू द 16th एडिशन ऑफ द जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल एट द फ्रंट लॉन। I hope all of you behind outside the session are all protected by Dettol and making a Swasth India. We are delighted to introduce a poem a day, 365 contemporary poems, and the session is presented by Rajasthan Tourism. Gulzar Sahib delights his fans and followers with the unique gift of his recent anthology, A Poem a Day. The celebrated lyricist, poet, and author's book is a unique amalgamation of 365 poems, well, one day missing for a leap year, across continents and cultures. As a tribute to the local languages and dialects, the poems that appear in English have also been transcribed by Gulzar Sahib in Hindustani, resulting in a bilingual masterpiece offering a kaleidoscopic view of history, human experience, and poetic expression. In conversation with writer, critic, and literary historian Rakshanda Jaleel, he discusses the power of poetry and the importance of the written word. Our first speaker needs no introduction today, but I'll try to do that with the five lines in front of me. Gulzar Sahab is one of India's most respected scriptwriters, directors, and leading poets, and has been one of the most popular lyricists in mainstream Hindi cinema. जानते हैं आप मुझे, नमस्कार। क्यों इतना आवाज़? आप बैठिए। Well, as I said, he needs no introduction. Our moderator today, Rakshanda Jaleel, is a multi-award-winning translator, writer, and literary historian. She has published over 25 books and written over 50 academic papers and essays. She runs an organization called Hindustani Awaz, devoted to the popularization of Hindi Urdu literature and culture. Ladies and gentlemen, A Poem a Day, 365 contemporary poems, Gulzar Sahab in conversation with Rakshanda Jaleel. Thank you. So this promises to be a very, very exciting session. We're going to start first with a remarkable book that he's going to talk about. Good afternoon, everyone. My name is Udayan Mitra. I am executive publisher at HarperCollins Publishers. It's our great privilege to have published A Poem a Day. And I am here to take up 2 minutes of your time because Gulzar Sahab asked me to. And the reason for that is that we published this exceptional book 2 years ago, but this is the very first public event for the book. We have gone through difficult times, we have gone through pandemic times, we have not been able to come to you all with this book. And today, thanks to the Jaipur Literature Festival, we are able to bring Gulzar Sahab and the book to you. Rakshanda and Gulzar Sahab will talk about the book. This is exceptional because it is the product of perhaps 10 years work. And what Gulzar Sahab has done is he's chosen 279 poets writing in 34 Indian languages, translated all of their work into Hindi himself. And that is what this book has. It is, and what I admire most about the book is that, is the idea behind it. 365 days in the year, if every day you read a poem, imagine how enriched your life is going to be for all of us. And that's the idea behind the book, and that is what came to fruition in this exceptional book. Please try and get yourself a copy and read it. You will absolutely enjoy it. I'll hand over both the copy to Gulzar Sahab and Rakshanda, and Rakshanda will take the session forward. Thank you so much. Thank you so much, Udayan. You know, this is a very interesting book. We've all heard of an idea a day, an apple a day keeps the doctor away. But what about a poem a day? You know, so imagine that there are 34 languages being represented here, 279 poets, 366 poems. Why 66? Because one is for the leap year. So
And also, I must make this clear. This is going to be a bilingual session. अब गुलजार साहब से बात करें और सिर्फ अंग्रेजी में करें तो कोई मजा नहीं आएगा, नहीं? तो हम हिंदुस्तानी में भी बात करेंगे, अंग्रेजी में भी बात करेंगे. तो गुलजार साहब ये बताइए कि आपको कैसे ख्याल आया 365 poems का, a poem a day? जी, मैं पहले तो शुक्रिया करूं अदा, इतने सारे चाहने वाले, खूबसूरत चेहरे इतने सारे जो जमा हुए, और ये इतने खूबसूरत चेहरे जयपुर ही में मिलते हैं. जयपुर खास जगह है, यहाँ जब भी इस फेस्टिवल में, इस लिटरेरी फेस्टिवल में आते हैं जयपुर के. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और आप बर्दाश्त करते रहे मुझे पहले भी, आज फिर बर्दाश्त कर लीजिए. और बाकी ये कि ये काम शुरू कैसे हुआ और कैसे ये हुआ, ये इसके पीछे दो तीन चीज़ें हैं जो कि सीखने के लिए कई बार इस तरह की मेहनत करनी पड़ती है, ख़ुद को सीखने के लिए और दूसरों के साथ शेयर करने के लिए, ताकि लोगों के साथ शेयर करें. शुरुआत इसकी हुई थी एक मोहतरमा कार्तिका नाम की, हार्पर कॉलिंस में एडिटर थी, वन ऑफ द सीनियर एडिटर्स, और आपने सबसे सीनियर एडिटर अभी देखा, उदयन जी आए थे, उन्होंने बता के गए हैं. वो यहीं के एक फेस्टिवल में उन्होंने जिक्र किया मुझसे कि गुलजार साहब, आई वॉन्ट टू मेक अ बुक फॉर अ पोएम अ डे, कि हर रोज़ एक नई पोएम लोगों को दी जाए. तो मैंने उनसे पूछा था कि किस जबान में. अब वो किस जबान में सुन के उन्होंने कहा अंग्रेज़ी की किताबें छापते हैं. तो मैंने कहा तो मुझसे क्यों कह रहे हैं, मैं तो अंग्रेज़ी का शायर नहीं हूँ, और अगर सिर्फ यही काम करना है कि दूसरों की नज़में पढ़ पढ़ के चुन के पाइल अप करना है, तो बस वो पूजा के फूल चढ़ाने वाली बात है, वरना मेरा उसमें क्या करना है, तो आपको करना चाहिए. तो वो थोड़ा सा कन्फ्यूज़ हुई, क्योंकि नहीं, आई डोंट मीन इंग्लिश, बट एंड वो बात बट पे रह गई कि अच्छा सोचते हैं, अच्छा लेट्स थिंक ओवर इट. उसके बाद वो मेरे दिमाग में वो चर्न करती रही, मैं बिलोता रहा उस ख्याल को कि फ़र्ज कीजिए वो उर्दू ज़बान में हो, तो फिर वो सिर्फ उर्दू की 365 नज़में होंगी, एंड डैट डज नॉट रिप्रजेंट आवर इंटायर पीपल. वो पूरे हिंदुस्तान को तो रिप्रजेंट एक ज़बान नहीं कर सकती. तो मैं कहा अगर और किसी ज़बान में भी करना हो, तो फिर वही है कि आप वही मास्टर्स को चुनिए, गालिब को ले आइए, टैगोर को ले आइए, सुब्रमण्यम को ले आइए, दूसरे दूसरी ज़बानों के मशहूर शरा को. तो वो बात मुझे खुद को मैं कन्विंस नहीं कर पाया, और वो बात चलती रही दिमाग में जब तक कार्तिका जी हार्पर कॉलिंस छोड़ के चली गई और वो टाइटल मुझ पे छोड़ गई, अ पोएम अ डे. सो दैट्स द बिगिनिंग. एंड देन आई स्टार्टेड अ बिगिनिंग कि आज की कंटेम्प्रेरी शायरी क्या है, आज के हम असर इस दौर की, जो हमारे ख़ास तौर पर नौजवानों को और स्टूडेंट्स को एंड पढ़ने वालों को ये महसूस होता है, ये तो टेक्स्ट बुक की चीज़ है पोइट्री. शायरी टेक्स्ट बुक में पढ़ाई जाती है, भाई गालिब को पढ़ाया जाता है बड़ा मज़ा आता है, शेक्सपियर पढ़ाया जाता है बड़ा मज़ा आता है. इट इज़ नॉट रेलिवेंट टू देयर एवरी डे लाइफ. वो जो चारों तरफ देख रहे हैं, उसकी अखबारों में न्यूज़ तो पढ़ लेते हैं या कोई शॉर्ट स्टोरी पढ़ लेते हैं जो उस मुद्दे के साथ जुड़ी हुई हो, लेकिन नज्म उसके साथ जुड़ी हुई कहीं टेक्स्ट बुक में भी नज़र नहीं आती. ये एक बड़ी कमी महसूस होती थी स्टूडेंट्स के साथ. तो आई थॉट इट्स अ लाइव फॉर्म ऑफ क्रिएशन, अ लाइव फॉर्म ऑफ लिटरेचर. तो हमारे जो नौजवान हैं, और मैं जिस उम्र से ज़रा आगे बढ़ गया हूँ तो पीछे मुड़ के देखें तो उन्हें कम से कम ये शायरी या कोई नज़्म या कोई गज़ल या कोई शेर पढ़ते हुए, कोई कविता देखते हुए, ये अब जो ज़िंदगी उनके चारों तरफ है उससे रेलिवेंट लगनी चाहिए.
So I chose the year of beginning from 47. कि यहाँ से चलते हैं और देखते हैं कि 47 में जो कंटेम्प्रेरी पोइट्स थे वो क्या लिख रहे थे और उसके आगे आगे जब चलते गए हैं तो क्या क्या तब्दीलियाँ आई हैं उसके बाद के शायर और नौजवान शायर जो उस वक्त भी लिख रहे थे उनका कलाम जमा करने की कोशिश की मैंने और अलग अलग ज़बानों से जिसमें मिस्टर ए जे थॉम्पसन साहित्य अकेडमी के जो नेशनल साहित्य अकेडमी दिल्ली उसके सेक्रेटरी थे उन्होंने बड़ी मदद की कि मुझे तमाम पिछले 30-35 साल की लैंग्वेज इश्यूज वो ज़ेरॉक्स करा के मुझे भेजनी शुरू की तो मुझे कुछ समझ में आया कि तेलुगु में क्या हो रहा था तमिल में क्या हो रहा था पंजाबी में क्या हो रहा था गुजरी में क्या हो रहा है और अलग अलग ज़बानों में मणिपुर की तरफ मणिपुरी में और दूसरी नॉर्थ ईस्ट की जो ज़बानें जिसमें जिनके बहुत सी ज़बानों के हमने नाम भी नहीं सुने थे जी। लेकिन एक रिलेशन ज़रूर नज़र आया अ रिलेशन ऑफ पीपल के कहीं ना कहीं जो कुछ हो रहा था जिस तरह की तब्दीलियां आ रही थीं हमारे माहौल में पॉलिटिक्स में सियासत में सोशली उनका रिएक्शन हर एक शायर के यहाँ शायरी में हर ज़बान में मिल रहा था तो लग रहा था कि ये सबसे रेलेवेंट पॉइंट है पर उनको जमा करना छांटना और फिर उनके हिंदी में अनुवाद करना कई जगह से मुझे साहित्य अकेडमी की इश्यूज जो थॉमस साहब ने भेजी अंग्रेजी के मिले फिर उससे रेफरेंस मिला उन शायरों का जिनको मैंने कांटेक्ट किया एंड मोस्ट ऑफ देम वर अलाइव एंड अराउंड एंड वर स्टिल राइटिंग फिर उनको कांटेक्ट करना और जमा बड़ा लंबा है वो किस्सा के किस तरह से एक एक जबान में और कैसे उस जबान के किसी ना किसी स्कॉलर को शायर को उन्हें मिल के मैंने उनसे ओरिजिनल भी सुनी और जो ट्रांसलेशन मिले वो भी सुने और कोशिश की कि वो पास पास रहे और मैं एक दफ़ा अपनी ज़बान में हिंदुस्तानी ज़बान में उसको लोगों तक पहुंचा पाऊँ और ये एक मेरा सीखने का तरीका भी था और आपके साथ शेयर करने का भी कि 47 से लेकर उसमें उदयन जी ने जो अभी आपके सामने जो तारुफ करा के गए हैं उदयन जी ने बड़ी मदद की उनको अरेंज करने में कि 47 से लेके 2017 तक जहाँ तक मैं कवर कर चुका था कोई 400 पोइट्स को ट्रांसलेट कर चुका था जिसमें से छांटनी थी कि क्या क्या रखा जाए क्या क्या छोड़ दिया जाए उसमें उन्होंने बदलते हुए मूड हिंदुस्तान के लोगों के रिएक्शन जो बदलते रहे इस दौर में वो उनको अरेंज किया तो एक तरह से आपको वो मूड वो शायर भी मिलेंगे और आपको हमारे देश की मूड भी पता चलेंगे कि हम किस किस दौर से किस तरह निकले हैं ये एक काम हुआ जो 217 तक मैंने करीब 9-10 साल लगाए ये काम करने में तो ये है वो किताब आप लोग देखिए और ज़रूर इसको ख़रीदिए मूड्स का आपने ज़िक्र किया कि जो बदलते हुए मूड्स हैं हिंदुस्तान के पिछले 70 साल में उसका रिफ्लेक्शन उसकी अक्कासी इस किताब में होती है लेकिन मुझे लगता है कि एक और भी बहुत अहम काम एक बहुत ज़रूरी काम इस किताब ने किया है और वो ये कि जो हमने पिकेट फेंसेस बना रखी हैं ज़बानों के इर्द गिर्द हमारी भाषा तुम्हारी भाषा से बड़ी है ये बड़े और छोटी ज़बान की जो फ़र्क है वो गुलजार साहब ने इस किताब के ज़रिए मिटाया है ऐसा मुझे लगता है क्योंकि उन्होंने उतनी ही इम्पोर्टेंस डायलैक्ट्स को दी है प्रांत की ज़बानों को दी है इलाकाई ज़बानों को दी है वो ज़बानें जो कुछ लोग बोल रहे हैं एक एक किसी ख़ास इलाके में आपको कभी फ़र्क लगा बड़ी ज़बान और छोटी ज़बान का मैं इस बात से थोड़ा मुनकर हूँ मैं मुझे नहीं लगता कि कोई ज़बान इस तरह से छोटी है मुझे अपनी तमाम ज़बानें जो बोलते हैं और जो लिखी जाती है जिनकी स्क्रिप्ट है वो सब नेशनल लैंग्वेजेस हैं वो तमाम के तमाम नेशनल लैंग्वेजेस हमारी वरना इलाकाई होने के बावजूद जिन्हें हम रीजनल कह के एक तरफ कर दें लेकिन मराठी
Tamil, जिन्हें क्लासिकल लैंग्वेजेस का दर्जा दिया जा चुका है, हाउ कैन यू काउंट देम एज रीजनल? दे आर ऑल नेशनल लैंग्वेजेस. अब अंग्रेजी मुझे इतनी आती है, मैं बीच बीच में बोल लेता हूँ. तो उन जबानों के जिनकी, और कुछ ऐसे डायलेक्ट भी हैं, कुछ ऐसी इस तरह की जबानें भी हैं जो बोली जाती हैं और स्क्रिप्ट वो दूसरी जबान की इस्तेमाल करती हैं, की जाती है. और ट्राइबल लैंग्वेजेस फॉर एग्जांपल, उसमें बहुत से इलाकाई स्क्रिप्ट को लेकर वो इलाकाई दूसरी इलाकाई जबान बोलते हैं, जो बहुत खूबसूरत स्टडी थी. और मेरा ख्याल है कि आप लोगों से भी दरख्वास्त है कि इस किताब को देखिएगा कुछ इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि हमारे यहाँ कितनी सारी जबानें हैं और वो कैसे रेलिवेंट हैं और वो आपकी ज़िंदगी के बारे में बात कर रहे हैं, आपकी ज़िंदगी के बारे में बोल रहे हैं. और मैं बल्कि एक उनका जिक्र कर दूँ, भरत बालाजी का, उदयन जी, तो उनका जिक्र कर दूँ क्योंकि वो भी कुछ इसी तरह की फिल्में बना रहे हैं कि मैं 1000 फोक फॉर्म्स ऑफ आर्ट एंड एक्सप्रेशन जमा कर रहा हूँ. और वो एक शायर को, हालदार नाम का, उनका कलाम सुना, उनकी बात सुनी, तो ऐसे लगी कि ये बिल्कुल बेसिक ह्यूमन बात है, ये बेसिक हिंदुस्तानी है, जो बिल्कुल कॉमन मैन, एंड ही इज राइटिंग इन पोइट्री. हालदार, मैं तुम्हें ख़त लिख रहा हूँ, वो अपने आप को एक ख़त लिख रहे हैं, और मैं आपको वो नज़्म भी सुनाऊँगा और दिखा दूँगा बल्कि आपको. वो भरत बालाजी से हमने 7-8 मिनट के लिए वो आखिर में डॉक्यूमेंट्री वो फिल्म आखिर में बिल्कुल आखिर में दिखाएंगे. जी, जी, जी. तो वो भी सुनाएंगे. लेकिन आपको इस बात का एहसास होगा कि शायरी सिर्फ टेक्स्ट बुक में रख के चुप हो जाने वाली बात नहीं. शायरी उतनी ही जिंदा है जितनी आप जिंदा हैं, जिस तरह से और जिस तरह आप सांस लेते हैं. हर नज्म, हर जबान में वो नज्म पोएम सांस लेती है. मैं आपको 365 दिन दे रहा हूँ ताकि हर रोज़ आपको एक नया शायर, एक नई जबान पेश कर सकूँ और आपको, आप उसकी सांस महसूस कर सकें उस कविता की. साहब, गालिब ने इतने साल पहले कहा था कि उनके शेर का एक टुकड़ा है इस वक्त जो जहन में आता है कि गोया ये भी मेरे दिल में है. यानी शायर का काम, शायर अपना काम इस तरह से समझता है कि जो तुम्हारे दिल की बात है वो मैं कह सकूं. तो आप ख़ुद शायर हैं, जब आप एडिटर का रोल इख्तियार करते हैं एक सिलेक्शन करने के लिए, तो कभी आपको कोई ऐसी चीज़ दिखी जो आपको लगा अरे ये तो मेरे दिल की बात है, या काश ये बात मैंने ऐसे कही होती? जी कभी क्या, हर लम्हा महसूस हुई, वो कदम कदम पे महसूस हुई, तभी तो ये जमा हुआ, ये ज़खीरा हमारे लोगों का ज़खीरा है. और जो बात उनके दिल में है वो शायर का फ़र्ज़ बनता है कि सिर्फ अपने दिल की बात ना कहे, उनकी बात भी कहे, जिनकी धड़कनें वो सुनाई देती हैं शायर को. शायर सिर्फ अपनी, क्योंकि वो भी उसी समाज का हिस्सा है, कोई एक फ़र्द अकेला नहीं है, वो समाज की धड़कने, उन तमाम लोगों की धड़कने महसूस करता है. और अगर दर्द महसूस होता है तो वो दर्द अपना लेता है, वो उसका अपना हो जाता है और वो कहना उसका फ़र्ज़ बन जाता है. जी, तो गुलजार साहब के साथ कोई भी सेशन मुकम्मल कंप्लीट तब तक नहीं है जब तक हम उनकी आवाज़ में कुछ शायरी ना सुनें. जी, मेरा तो ज़ाती तौर पे ये मानना है कि आप उन्हें डायरेक्टरी पकड़ा दीजिए और कहिए दो पन्ने पढ़ के सुना देंगे आपके कान में, वो फिर भी शायरी लगेगी. लेकिन अगर वो शायरी पढ़ें तो वो लुत्फ दोबाला हो जाता है. जी, तो जी, कोई चीज़ जो आपको पसंद आई हो, जो चीज़ आपकी पसंदीदा हो, जी, वो सुनाइए. मुझे मालूम था आप यहाँ पे लाने वाले हैं. जी, मुझे जी, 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 हाँ, ये तो कुछ सुनाइए. और कुछ आपने बता भी दिया था और कुछ मुझे पता था कि यहाँ तक पहुँचना होगा. अब मुझे सिर्फ एक मुश्किल है, काश एक 5% 10% मैक्सिमम 5% याददाश्त मेरी जावेद साहब की तरह होती, जावेद अख्तर, जो कमाल की मेमोरी है और पूरे दीवान ज़बानी सुना सकते हैं. आपने देखा अगले सेशन में किस तरह से वो शेर पढ़ते हैं, कमाल करते हैं. काश वैसी मेमोरी मेरी होती, मुझे सिर्फ पढ़ के सुनाना पड़ता है.
लेकिन बहरहाल अच्छा है कि आप लोगों के साथ शेयर करो। अब ये वहां पे खड़े होके पढ़े हो जैसा आप कहें वो आपको देख भी पाएंगे। हाँ वहाँ जरा वो माइक भी संभालो और कागज भी संभालो तो जरा सा मुश्किल हो जाती है, इसलिए ये सहारा ले लिया। अब ये एक जबान है नॉर्थ ईस्ट की तरफ और इस जबान का नाम है ककोवरक। आपने शायद इस तरह जबान का नाम शायद ना सुना हो पहले कि ककोवरक में देव वर्मा वहाँ की एक शायरा है, वहाँ के एक शायर हैं, शायरा हैं, पूरा नाम उनका शेफाली देव वर्मा है। अब मेरे प्रोनंसिएशन में फ़र्क हो सकता है, वहाँ किसी और तरह से बोलते हों। और वो उनकी नज़्म है जिसका नाम है लेमिनेशन। हम तस्वीरें लेमिनेट करके रख लेते हैं, पुराने डॉक्यूमेंट लेमिनेट करके रख लेते हैं, और वो कहती हैं कि वो कार्ड पिछड़े कबीले के सर्टिफिकेट का, वो बैकवर्ड ट्राइब्स बैकवर्ड क्लासेस उनको कार्ड दिया गया था, शेड्यूल्ड ट्राइब सर्टिफिकेट के नाम से। वो उसका जिक्र कर रही हैं, वो कार्ड पिछड़े कबीले के सर्टिफिकेट का मोहर लगा के दस्तखत करके मिला था एक अफसर से सब डिवीजन के उस बरस जब मैं पैदा हुई थी। नाउ दिस इज हर मेमोरी। वो कार्ड पिछले कबीले के सर्टिफिकेट का मोहर लगा के दस्तखत करके मिला था एक अफसर से सब डिवीजन के उस बरस जब पैदा हुई थी मैं। कहीं वो कागज खराब ना हो, रिजा और पिछड़ा की तह में रख के माँ ने खुतूरक में महफूज कर लिया था। अब ये तीन लफ्ज़ मैं आपको बता दूँ, ये रजा और पिछड़ा इज समथिंग लाइक घाघरा और चोली, और खुतूरक वो लकड़ी की पेटी जिसमें गर्म कपड़े आप जमा कर लेते हैं, वो ट्राइब्स। कहीं वो कागज़ ख़राब ना हो, रिजा और पिछड़ा की तह में रख के माँ ने खुतूरक में महफूज कर लिया था। सदी के बाद आज वो दिल पसंद पोशाक रिजा और पिछड़ा वो घाघरा चोली तो फट चुके तागा तागा होकर खुतूरक को दीमक ने खा लिया है, मगर वो पिछड़े कबीले का कार्ड बचा हुआ है उसी तरह ताज़ा और चमकीला लेमिनेट का फ्रेम करके। And you can understand how she expresses this, कि वो सर्टिफिकेट आज भी है, वो पिछले कभी लेगा। And I think it's a beautiful way of a poet expressing कि साहब वो जो हमें सर्टिफिकेट दिया गया था वो तो है, अभी तक हम वही हैं, उसी क्लास में हैं, बैकवर्ड में, कपड़े छिन गए, दीमक खा गया पेटी को, वो चला गया। मैं अगर एक और शायर का जिक्र करूं, सर वहां पे आप हैं तो दो चार और पढ़ ही दीजिए वहीं से। जी हाँ, मैं इस हुक्म की उम्मीद थी मुझे आने वाला है तो, और वहां से ना आता तो आप कहां से आता ये भी जानता हूं। जयंत महापाप उड़ीसा के बहुत बड़े शायर, अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि अगर मुझे आज का टैगोर ढूंढना पड़े तो मैं तो जयंत महापात्रा के पास पहुँच जाऊँ, उनके हाथ जो इतने बड़े शायर। वो शायर की बात कर रहे हैं, एक शायर का जिक्र करते हैं, उनकी ये नज़्म अच्छी लगी थी, बंद कर दो ना, लगता है आँख में ध्यान जाता है, बंद कर दी बत्ती। एक शख्स है ये जो दर्द की बातें करता है जैसे सिर्फ उसी का है ये। अब उसका नाम है, कविता का नाम है शायर।
एक शख्स है ये जो दर्द की बातें करता है, जैसे सिर्फ उसी का है ये, शायद उसकी अपनी ही ईजाद है ये, मैं खुद ही डिस्कवर कर लिया। एक शख्स है ये जो दर्द की बातें करता है, जैसे सिर्फ उसी का है ये, शायद उसकी अपनी ही ईजाद है ये, और अपनी सिफत बना ली है, शायद वो शायर है, शायद वो शायर है। घंटों रात को बैठा हुआ वो अगली रात का इंतजार करता है, घंटों रात को बैठा हुआ वो अगली रात का इंतजार करता है, जीने के लिए वो उसकी वजह है, सुनी सी दीवार में खाली खिड़की वो उसकी पूंजी है। दैट इज हिज टोटल वेल्थ, टोटल प्रॉपर्टी दैट ही हैज सेव्ड। घंटों रात को बैठा हुआ वो अगली रात का इंतजार करता है, जीने के लिए वो उसकी वजह है, सुनी सी दीवार में खाली खिड़की उसकी पूंजी है। कितने महीनों से वो खिड़की उसको धोखा देती है, रोशनी अंदर आती है और अपने आप चली जाती है, रोशनी अंदर आती है और अपने आप चली जाती है। वो कोशिश करता रहता है वो रोशनी जब आती है दिल में भर ले, यहीं पर रख ले। सब कहते हैं शायर था, दर्द दिखा करता था उसकी आंखों को आईने में, मसरूफ रहा करता था उसमें, लोगों को उससे गिला नहीं था, उसके लिए उसकी इस मासूम शौक से, उसके इस मासूम शौक से नींद नहीं उजड़ी थी किसी की। वो शायर था, वो शायर था। ये नज़्म ज़रा सी एब्स्ट्रैक्ट है, उन्हीं की है, लेकिन मैं आगे चला जाता हूँ, आपको कुछ और नज़्म सुना देता हूँ। तेलुगु के शायर हैं और मेरे पसंदीदा शायर हैं, आसिफ मोहम्मद उनका नाम है, अफसर मोहम्मद उनका नाम है, तेलुगु में लिखते हैं। थोड़ी सी मट्टी खोदी थी, सुनिए उनकी इमेज देखिए कितनी खूबसूरत है। थोड़ी सी मट्टी खोदी थी, वक्त को बंद करके बोतल में छुपा दिया था, याद है ना। थोड़ी सी मिट्टी खोदी थी, वक्त को बंद करके बोतल में छुपा दिया था, याद है ना। क्या बात थी वो जवानी की, याद नहीं, कोई बात नहीं। नज्म ऐसी ही होती है ना, जो लिख ना सकें एक लफ्ज नहीं। होती है तुमको मुझको भी, शायद सबको होती है, होमवर्क जैसे बर्दाश्त नहीं होता, कोर्स की किताबें अच्छी नहीं लगती, इसलिए कि उनमें दर्द नहीं कोई, वो टेक्स्ट बुक्स। और उसमें मुश्किल यही है जो मैं बात कह रहा था, कोर्स की किताबें अच्छी नहीं लगती, इसलिए कि उनमें दर्द नहीं कोई, कोई दर्द बिना लिखना भी क्या, कोई दर्द बिना लिखना भी क्या, जैसे आंखें बांग के रोना और लकड़ी की टांग लगा के दौड़ लगाना। बहुत खूबसूरत इमेज है, दर्द के लिए लिखने के लिए जिसकी जरूरत है, और उसके बगैर कैसे लिखे आदमी, कोई क्या लिखे, लिखना भी क्या, जैसे आंखें मांग के रोना, लकड़ी की टांग लगाकर दौड़ लगाना, लकड़ी की टांग लिखने को काफी नहीं, लकड़ी की टांग दौड़ने को काफी नहीं। ऐसा भी नहीं कोई अजब बात है, लेकिन कितना अरसा हुआ है अपने बदन में भटके तुमको, कितना अरसा हुआ है अपने आप को कभी देखा है, अपने आप को खोजा है, अपनी अपने अंदर झांका है अपनी ले। ऐसा भी नहीं कोई अजब बात है, लेकिन कितना अरसा हुआ है अपने बदन में भटके तुमको, बोलो ना, सच बोलो, अपनी खाल भी अब गैरों की कमीज लगती है।
अपनी खाल भी अब गैरों की कमीज लगती है, सच हो या ना सच हो एक तो लफ्जों पर तैरेगी, माना छाननी मिल भी गई पर उसको नज्म कहेंगे क्या, माना छाननी मिल भी गई पर उसको नज्म कहेंगे क्या, तुम और मैं हम दोनों अंदर बाहर खोदा करें पर वहां जहां पर कुछ भी नहीं क्या नज्म मिलेगी क्या, याद है कोई नज्म की पैदाइश तुमको, याद नहीं कोई बात नहीं, क्या बात थी वो जवानी की पड़म पट्टुगा गरन चिमुला, वो आखिर में अपनी तेलुगु जबान में एक जुमला कहते हैं जिसका मतलब है याद नहीं कोई बात नहीं, क्या बात थी वो जवानी की भटको तो सही अपने बदन में कभी और ढूंढो कि तुम कहाँ मिलोगे। बस एक और सुना दो, एक और सुन लीजिए, वो गुजरात के बड़े अच्छे शायर हैं, पेंटर हैं बहुत बड़े और इनाम पा चुके हैं, नेशनल अवार्ड्स मिले हैं उन्हें पेंटिंग के लिए, लेकिन उनकी पोइट्री बहुत खूबसूरत थी। उनका नाम है गुलाम मोहम्मद शेख, गुजराती में लिखते हैं। मुझे झंझोड़ता है शहर ये, मुझे सुदीप साहब कहाँ है, ये सुदीप साहब बैठे हैं, इनकी नज़में भी हैं, बड़ी खूबसूरत नज़में हैं, अब इतना वक्त नहीं लेकिन किसी छोटी सी महफिल में बैठेंगे तो आपकी नज़में ज़रूर सुनाऊंगा मैं, बहुत खूबसूरत नज़में हैं इनकी और यरूशलेम की। मुझे झंझोड़ता है शहर ये कि जैसे अजनबी कोई, शेख साहब आप जानते हैं, मुझे झंझोड़ता है शहर ये कि जैसे अजनबी कोई डराता है मुझको लूट लेगा, मुझे झंझोड़ता है शहर ये कि जैसे अजनबी कोई डराता है मुझे कि लूट लेगा, धकेला है मुझे हर रोज स्टेशन की तरफ उसने, मेरे जैसे सभी थूके हुए लोगों की मानिंद, मेरे जैसे सभी थूके हुए लोगों की मानिंद, शहर के बाहरी अंदरूनी मुझ जैसे भिकारी कारों के मडगार्ड चाटने वाले कबीले वाले मुट्ठी भर पतंगों की तरह जो रात की लंबी सुरंग में, कबीले वाले मुट्ठी भर पतंग की तरह जो रात की लंबी सुरंग में पकाने के लिए चूल्हे जलाते हैं, आपने देखा होगा जो सड़कों पर पटरियों पर रात रात को काम करते हैं कि तारकोल की सड़क रात को तैयार करनी है, कि उन लोगों के बारे में वो कह रहे हैं, पकाने के लिए चूल्हे जलाते हैं जो दिन भर तार कोल बिखरा के सड़कों पर धुएं में और पसीने में पिघलते हैं, शहर के भड़वे मालिश के बहाने जिस्म के पोशीदा हिस्सों को दबाते हैं, कसाईयों की तरह चीखते हॉकर खराब होते हैं बस में, बकरियां और कुत्ते क्लार्क और गायें सब एक ही उसमें, एक ही बस में, एक ही ट्रक में खराब होते हैं बस में, बकरियां और कुत्ते क्लार्क और गायें सब शराबोर आंखें और सूजी हुई गालें, शिकस्ता मथुरा के बुद्धा के जैसे कोड़ी सारे मकोड़ों की तरह के ढेर से मैं खोलता हूं अपनी साइकिल भाग जाने के लिए, तो पिंजरे में पड़े एक शेर बब्बर की तरह ये शहर मुझ पर मेरे पीछे से खुर्राता है और चिंघाड़ता है, मुझे झंझोड़ता है शहर ये कि जैसे अजनबी कोई डराता है मुझे कि लूट लेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, मेरा ख्याल है मौका मौका नहीं है, वक्त नहीं है, इसलिए मैंने कुछ चुनी सी नज़में जी 365 में मेरी बारी आई नहीं, 366 में उदयन जी ने एक नज़म मेरी रख दी, वो फिल्म की थी, मेरा कुछ सामान तुम्हारे पास पड़ा है और वो आपको याद है और वो सामान आपके पास है, जब आपका जी चाहे आप गुनगुना लीजिएगा और मुझे सुना दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आप में से उन लोगों की जिनकी तिश्नगी बाकी है, जिनकी थर्स्ट बाकी है गुलजार साहब की अपनी शायरी सुनने के लिए, तो आपके लिए खुशखबरी है,
उनके कलेक्टेड वर्क्स हार्पर कॉलिंस से ही जल्द आ रहे हैं। ये एक डमी कॉपी है तो मैं खोल के तो इसको नहीं दिखा सकती हूँ, लेकिन इसका कवर कुछ लगभग इस शक्ल का है और अगले कुछ महीनों में ही ये छप के आ रही है। इसकी खासियत ये है कि कलेक्टेड वर्क्स हैं जो कि कभी ट्रांसलेशन में पहले नहीं छपे हैं और इसका नाम बड़ा एवोकेटिव है, बालों पर सारे, ऑल माई फॉरन फेदर्स। बिल्कुल, तो मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि बालों पर सारे में से, चूंकि आपकी और हमारी सबकी तिश्नगी है गुलजार साहब की अपनी नज्म सुनने की, तो क्यों ना इस नई किताब में से कोई एक चीज सुन ली जाए। जी, मेरी अपनी नज्म जो आपने कही थी और जो आएंगी आपके सामने इस किताब में, किताब आपने देख ली है, आपने दिखा दी वो, ये हार्पर कॉलिन से ये किताब आपके सामने बहुत जल्दी आ रही है। और वही आनंद जी भी बैठे हैं वहाँ के कार्यकर्ता जो सबसे हर चीज़ की जिम्मेवारी वो संभालते हैं, और उदयन जी जिनके साथ बैठ के मैं ये जमा किया करता हूँ काम अपना। मैं अब ज्यादा तो नहीं, कुछ थोड़ी सी एक या दो नज़में सुना देता हूँ, वो काफ़ी होंगी, क्योंकि मेरा अक्सर पूछा करती हैं मुझसे रक्षंदा जी कि व्हाट इज पोइट्री टू यू, वो अंग्रेजी में पूछती हैं, जिसका मतलब ये होता है कि नज़में आफ्टर ऑल व्हाई, क्यों लिखते हो, क्या करते हो। जब पूछती हैं कि आप अच्छा नज़म लिखते कैसे हैं, तो मैंने सीधा जवाब दिया था जी कुर्सी पे बैठ के लिखता हूँ, और इससे अलावा उसका कोई एक्सप्लेनेशन मेरे पास नहीं है। मैं नज़में ओढ़ कर बैठा हुआ हूँ, मैं नज़में इस तरह, मैं नज़में ओढ़ कर बैठा हुआ हूँ, ठिठरने लगता हूँ, कोना उठाता है कोई जब भी कहीं से, मेरे नंगे बदन में कपकपी सी दौड़ जाती है। मैं नज़में ओढ़ कर बैठा हुआ हूँ, ठिठरने लगता हूँ, कोना उठाता है कोई जब भी कहीं से, मेरे नंगे बदन में मेरे नंगे बदन में कपकपी सी दौड़ जाती है, बिना नज़मों के मैं नंगा हूँ अंदर से, बिना नज़मों के मैं नंगा हूँ अंदर से, बहुत सी चोटें तशबीहों के अंदर ढांप रखी हैं, सिमिलीज में मैंने उन्हें छुपा लिया है, बहुत सी चोटें तशबीहों के अंदर ढांप रखी हैं, बहुत से दर्द सूजे सूजे लफ्जों में छुपा रखे हैं मैंने, मुझे जब चोट लगती है नई एक नज़्म लिखकर ओढ़ लेता हूँ। और ये नज़्में जो नई भी हैं पुरानी भी हैं, इसमें जो जमा करके आप दे रहे हैं, तो पुरानी नज़्मों के साथ एक एहसास हुआ था, इजाज़त, पुरानी नज़्मों के खोलने से कभी कभी होती है एलर्जी, पुरानी नज़्मों के खोलने से कभी कभी होती है एलर्जी, किसी पुराने ख्याल की धूप, किसी पुराने ख्याल की धूल उड़ के जाती है नाक में, तो झड़ी सी लगती है एक छींकों की, और कुछ रोज़ नज़ला लग जाता है पुराने दिनों का मुझको, पुरानी नज़मों के खोलने से कभी कभी होती है एलर्जी। अब पुराना सा एक ख्याल के दिन तो टोकरी है मदारी की, और रात जैसे उसका ढक्कन, हमने देखा था मदारियों के तमाशे हमारी गली से जब गुजरते थे, बब्बन आया करते थे और तमाशा दिखाते थे, और
पुराना सा ही ख्याल कि दिन तो टोकरी है मदारी की और रात जैसे उसका ढक्कन, गिरा के ढक्कन तमाशा अपना उठाया बब्बन ने और गली पार करके चला गया वो। मदारी मुझको खुदा लगा जब मैं छोटा था तब, मदारी मुझको खुदा लगा जब मैं छोटा था तब, खुदा मुझे मदारी लगता है जब बड़ा होके देखता हूँ तमाशे उसके। मदारी मुझको खुदा लगा जब मैं छोटा था तब, खुदा मुझे अब मदारी लगता है जब बड़ा हो के देखता हूँ तमाशे उसके। किसी किसी नज़्म को निकालो तो उड़ने लगते हैं खुश्क जर्रे, वो नज़्म जो सूखने लगी है, वो नज़्म जो सूखने लगी है पड़ी पड़ी कागज़ों के अंदर, वो नज़्म जो इसलिए न छपवाने दी थी उसने कि लोग पहचान लेंगे उसको, वो नज़्म जो इसलिए न छपवाने दी थी उसने कि लोग पहचान लेंगे उसको, वो अब भी जी करता है कि छपवा के देखूं वो खुद को कैसे पहचानती है उसमें। मैं खांस लेता हूं सांस में जब अटकने लगते हैं खुश्क जर्रे, पुरानी नज़मों से एक महक आती है मुझे उन रज़ाइयों की जो गर्मियों में सुखाई जाती हैं धूप में, ऐसा महसूस होता है। पुरानी नज़मों से एक महक आती है मुझको उन रज़ाइयों की जो गर्मियों में सुखाई जाती हैं धूप में, इसलिए कि इस बार जब वो उड़ें नमी न रह जाए पिछली नींदों की, कोई उसमें कोई चकत्ता हो ख्वाब का तो वो साफ कर लें, नमी न रह जाए पिछले नींदों की, कोई उसमें कोई चकत्ता हो ख्वाब का तो वो साफ कर दें। भरी सी छींक आके रुक जाती है हमेशा पुरानी नज़मों के खोलने से, कभी कभी होती है एलर्जी। थैंक यू, शुक्रिया। अफसोस है कि आप लोगों के हम सवाल नहीं ले पाएंगे क्योंकि हमारे हमारा वक्त ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है, लेकिन गौर से गुलजार साहब की शायरी पढ़िए, आपके सब सवालों के जवाब उसमें मिलेंगे। तो हम अपनी बात को यहाँ ख़त्म करते हैं, लेकिन हमारे स्टेज पे जाने से पहले एक छोटी सी फिल्म है, हम चाहेंगे कि आप उसको देखें। गुलजार साहब ज़रा उस फिल्म के बारे में बता दीजिए जो अब फिल्म दिखाई जाएगी, ज़रा उसके बारे में ऑडियंस को। ये जो इसका मैंने शुरू में जिक्र किया था आपसे कि मैं जिस मकसद से कि हमारा आम इंसान आम आदमी कैसे महसूस करता है और कैसे उसका इजहार करता है शायरी में, जिसकी वजह से मैंने कोशिश की थी कि ये कंटेम्प्रेरी पोइट्री जो रेलेवेंट है, जो आपकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई है किसी न किसी तरह से, उसमें वो आप कैसे शामिल हो सकते हैं और कैसे आप वो महसूस करें। उसमें मुझे एक बहुत कॉमन शायर जिसकी नज़्म बना के दी थी, जिसकी 8 मिनट की भरत वाला जी ने और वो दी थी, तो मैंने पहली नज़्म है वो 365 वाली में अपोएमा डे की पहली नज़्म है, इसलिए वहाँ से शुरुआत की थी। तो मैं आपको बस इब्तदा दिखा रहा हूँ कि शुरुआत कैसे हुई और कहाँ से होती है। लेट्स प्लीज हैव द फिल्म ऑन द स्क्रीन। Thank you.
आज जब आप वापस जाइए तो गुलजार साहब के साथ हल्दर नाग की इमेज भी लेके जहन में जाइए, क्योंकि शायर बड़ा या छोटा या बड़ी या छोटी जबान का शायर नहीं होता है। शुक्रिया। थैंक यू टू गुलजार साहब एंड नक्शंदा जलील फॉर दैट थॉट प्रोवोकिंग ब्यूटीफुल सेशन। आपकी जिंदगी थोड़ी सी कम गुलजार होने वाली है क्योंकि सर बुक साइन नहीं करेंगे। आई एम सो सॉरी अबाउट दैट, बट वी वुड लाइक टू थैंक आवर पार्टनर राजस्थान टूरिज्म फॉर देयर सपोर्ट। सॉरी ही वोंट बी साइनिंग बुक्स एंड या प्लीज अगेन वील बी राइट हियर विद आवर नेक्स्ट सेशन इन अनदर 5 मिनट्स। थैंक यू। There.